नमस्कार दोस्तों, आज के मोटो व्लॉग में आपका स्वागत है। गाइज आज बाइक में कुछ साउंड भी आ रहा है मेरी बाइक में, तो आज पहले इस बाइक को ठीक कराते हैं। क्या प्रॉब्लम है? अगले डिस्क में प्रॉब्लम लग रही है मुझे, तो खट खट की आवाज़ आ रही है। देखते हैं, अभी तो ज़्यादा वैसे कोई प्रॉब्लम हुई नहीं है, पर एक बार दिखा लेते हैं मैकेनिक को, क्या बोलता है वो, क्या चेंज करना है क्या नहीं चेंज करना। तो चलते हैं, दिखाते हैं इसको। सड़क भी टूटी पड़ी है। ओ ताऊ, ऑटो वालों का कोई भरोसा नहीं, कब किधर को काट दें, तो इनसे दूरी बना के रखें, थोड़ा साइड से लें। दोस्तों ये उदयपुर की अयर नदी का पुल है। इस पुल के नीचे अयर नदी जा रही है और यहाँ से हमको लेफ़्ट जाना है। सुबह का टाइम है, ट्रैफिक ज़्यादा है, तो हमको आराम से ही चलना है। बस कुछ ही देर में मैं पहुंचने वाला हूं मैकेनिक के यहाँ पर। तो गाइस हमारी लोकेशन आ गई है 100 बाइक। हमको सर्विसिंग यहीं पर दिखानी है। तो दोस्तों भैया ने मुझे बताया कि इसमें मेजर किट चेंज होगी, इसमें कोई मेजर किट आएगी तो वो चेंज होगी। बाकी इसमें साउंड आ रहा था, कराते हैं मेजर किट को भी चेंज। दोस्तों आप देख सकते हो, ये इसकी मेजर किट है और इसमें क्या था, इसमें दबाव नहीं मारनी थी, तो ब्रेक शूज इसमें थोड़ा टाइट चल रहा था, तो इसमें ये चेंज होगा। दोस्तों बाइक रेडी हो गई अपनी, आप देख सकते हो।